हाय गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो आपका स्वागत है मेरे अनदर वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पर आज का मेरे वीडियो का टॉपिक है फीडिंग माय पैरेट। तो गाइस ये है मेरा पैरेट। देखो वो थोड़ा सा डर रहा है गाइस, वो कैमरा की वजह से थोड़ी सी डर रही है। लड़की फीमेल है गाइस। चलिए स्टार्ट करते हैं फीडिंग करना। चलो यार, डर मत भाई तू। ई ई इसको ऐसे फेंक देने का, खराब पानी। ये डालो डालो, अबे इसके अंदर चींटियाँ। डालो नीचे, डालो नीचे। तो नीचे होगा उसे टपले पे डायरेक्ट पानी। ओम स्वाहा, डायरेक्ट पानी गिर जाएंगे। पानी गिर जाएंगे। तो अभी इसको देने के बहुत गंदा कर दिया। देखो इसे अभी इसको मेरे को फीड करना है। ये नीचे रखते हैं। उसको डायरेक्ट मेरे पापा बोले डायरेक्ट डिप करने का और निकालने का। डिप निकाला, तो इसको इधर इसका काम हो गया। अभी ये भी इसको फीड करने का। कितना है ये देखो। हाँ संडे है ना। ए बाहर मत आ बाबा, पापा चिल्लेंगे बहुत दूर से। बस क्या। तो हाँ गाइस, चलो फीडिंग कंप्लीट हो गई। 2 मिनट लगते फीड करने में। ये देखो इसको, ये किसी तू ये खा रही है गाइस। बहुत भूख लग रही है इसको। हाँ खा खा, चल बाय गाइस।